फ्रेंड्स, मैं फार्मासिस्ट अरविंद कुमार। स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करेंगे रेस्पीरा सिरप के बारे में, जो आप देख रहे होंगे। रेस्पीरा सिरप 100 ml का बोतल आता है और इसका प्राइस 25 रुपये 50 पैसा है। किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से आपको मिल जाएगा। रेस्पीरा सिरप को नेक्सफार फार्मा प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बनाती है और मार्केटिंग करती है जेनो फार्मास्यूटिकल कंपनी। बात करें तो ये सबसे चीपेस्ट सिरप है खांसी का। इसका साल्ट का बात कर लेते हैं। कंपोजिशन एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड 15 मिलीग्राम, सॉल्बुटामोल सल्फेट 1 मिलीग्राम है और गौसाफेसिन 15 मिलीग्राम है ईच 5 ml में। बात कर लेते हैं एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड का वर्क क्या करता है। तो मिकोलाइट है और सॉल्बुटामोल सल्फेट एक ब्रोंकोडायलेटर का काम करता है और गौसाफेसिन ये हमारे एक्सपेक्टोरेंट के काम में आता है। यूँ जान लेते हैं रेस्पीरा सिरप का। तो ये खांसी में काम आता है रेस्पीरा सिरप। सूखी खांसी हो, सीने में कफ जकड़ लिया हो, बाहर नहीं आ रहा हो, तो उसके लिए ये लाभदायक होता है। साथ ही साथ खांसी में अगर किसी व्यक्ति को सांस की समस्या भी हो, सांस लेने में तकलीफ़ हो, तो उसमें भी लाभदायक होता है। रेस्पीरा सिरप कफ को पतला कर देता है और आसानी से बाहर निकलता है, जिससे कि मरीज को राहत मिलता है। रेस्पीरा सिरप का जान लेते हैं डोज क्या है। तो ये 10 ml सुबह शाम बड़े आदमी के लिए है और 15 से 10 साल के बीच में 5-5 ml सुबह शाम डॉक्टर प्रेस्क्राइब करते हैं। और बच्चों को देने से पहले डॉक्टर से ज़रूर सलाह ले लें रेस्पीरा सिरप दे कि ना दें। बात करते हैं रेस्पीरा सिरप का साइड इफ़ेक्ट क्या है। तो रेस्पीरा सिरप लेने से पेशेंट को घबराहट हो सकता है, एलर्जी हो सकता है, पेट में दर्द हो सकता है, उल्टी हो सकता है, उकाई भी आ सकता है। इस तरह का अगर लक्षण दिखाई दे तो रेस्पीरा सिरप को ना लें और अपने डॉक्टर के कंसल्ट से ही लें। रेस्पीरा सिरप प्रेगनेंसी में नहीं दिया जाता है। अगर देने से पहले डॉक्टर से ज़रूर सलाह ले लें। रेस्पीरा सिरप का ये रहा जानकारी। अगर जानकारी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हम इसी तरह से मेडिसिन के बारे में वीडियो लेकर आते रहते हैं। धन्यवाद।